सीढ़ी तो लगा दी हूँ, आज स्वर्ग में पहुँच जाऊँगा। मैं कि भाई साहब आ जाओ आ जाओ, पेड़ पर से हो गिलहरी भाई, आ जाओ आ जाओ, चलते हैं स्वर्ग में, घूमते हैं उधर पर, देखते हैं माहौल कैसा है। जल्दी से सब लोग आ जाओ, मैं तो चल रहा हूँ। आ जाओ साथ में ही चलते हैं। हाँ अरे यार कितना भागूं अंडा लेने के लिए, खराब है, जल्दी से आ जाओ मार्केट में अंडा लेने के लिए, जल्दी जल्दी, मैं बहुत दौड़ रहा हूँ। अरे मैं फ्लाइंग से आ रहा हूँ यार, खराब भाई आ जाओ अंडा के लिए। कब तक आओगे? अंडा रेडी नहीं हो क्या यार तुम्हारा? अरे अंडा बनाने जा रहा हूँ यार, बस बन जाता है। आज थोड़ा अंडा का कलर कर दूँ, थोड़ा मशीन से निकालने दो अंडा, थोड़ा कलर कर दूँ, तभी मार्केट में बिकेगा अच्छे से। आ जाओ, आता हूँ, थोड़ा लेट हो जाएगा। हाँ थोड़ा अंडा बनने में टाइम लग रहा है, बस अंडा भी नहीं गया है, मैं आ रहा हूँ, बस बस थोड़ा वेट करो तुम लोग। बस लेकर आ ही रहा हूँ, बेचने का है बस। चलो ठीक है, मार्केट में सेल कर आया। सेल करके आ गया, आया है पूरा मेरा बिक गया। ले चलो ठीक है, फेंको फेंको, तुम लकड़ी फेंको, मैं लेकर आता हूँ। फेंको यार, तुम्हारा तो काम ही रोज़ का है, ऐसे फेंकते हो, डंठा गेंद बॉल फेंकते हो, मैं ले लेकर आता हूँ। दौड़ते दौड़ते, हाँ लो लो पकड़ो, अपना लकड़ी पकड़ो, फिर से दोबारा फेंको यार, परेशान हो गया। अरे बाघ भाई छोड़ दो यार, अचिता भाई छोड़ दो यार, कितना कुदा हुआ हमको यार, थक गया हूँ कूदते कूदते, तभी से तुम लोग पकड़ के यार मेरे को कुदा रहे हो। ओह मेरे पेट में दर्द होने लगा, क्या करूँ अब, तो मुझे जाने दो यार, प्लीज़ छोड़ दो, बहुत दर्द हो रहा है। हाँ प्लीज़ प्लीज़ जाने दो। ओए है, अरे भागो भागो यार, ज्वालामुखी फटने वाला है, किधर मैं भागो भागो, भाई रास्ता ब्लॉक हो गया, ओ माय गॉड क्या करूं। नहीं चिड़िया रानी आओ बैठो सुनो कहानी। और हाथी भाई साहब क्या हाल है? सब ठीक ठाक? अरे वो देखो बगल से शेर भाई जा रहे हैं, और बताओ तब क्या हो रहा है? अरे यार ये तो मक्खियाँ मेरा दिमाग ही खराब कर रखती हैं, मेरे मुंडी पे घूम रही हैं, चारा खाने नहीं दे रही हैं, घास भूसा खाने दे रहे हैं, चलो खाते हैं यार। हाँ घास भूसा तो खा लें। और अरे वो क्या चीज़ है, बड़ा सा बैलून जा रहा है बगल से, अरे देखो देखो तुम्हारे पीछे से जा रहा है बैलून, देखो इतना बड़ा, मैं छुप जाता हूँ। ओए ये क्या चीज़ है यार, इतना बड़ा सा आ गया। ओ देखो देखो भेड़ भाई, देखो देखो तुम्हारे बगल से कुछ जा रहा है, इतना बड़ा सा क्या चीज़ है, बैलून इतना बड़ा सा, उसमें कुछ लोग हैं, देखो देखो क्या कर रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। अरे देखो यार भागो, क्या चीज़ है देखो, थोड़ा बच के रहना, तुम्हारे ऊपर ना कहीं आ जाए सब। अरे भागो भागो भागो, बचाओ अपने को। हाँ देखो निकल गए सब, हो गए सब, अब जब थोड़ा राहत हुआ। अरे अभी तो गए। अरे मछली रानी कैसे तुम्हें खाऊं यार, कैसे उसमें पत्थर कितना लाग डाल दिया, तभी तुम ऊपर नहीं आ रही हो, कैसे खाऊं, भूख लगी है हमको, खाना है तुमको। मैं बारिश आ रहा है यार, क्या करूं, बिजली इतनी तेज तड़क रही है, बारिश बारिश एकदम अंधेरा अंधेरा हो जा रहा है, चलो छाते से ही बस। अरे मैं तो चल रहा हूँ दिल्ली भाई, आ जाओ जिसको जिसको चलना है, मज़ा करेंगे एंजॉय करेंगे। हेलो मेरे दोस्तों, आपके लिए गिफ्ट लेकर आया हूँ, फटाक से जल्दी से लाइक और सब्सक्राइब कर दो, लास्ट तक देखना, अभी गिफ्ट मिलेगा आप लोगों को, जल्दी जल्दी देख लो। आ जाओ भाई, आ जाओ जिसको जिसको पिज़्ज़ा खाना है, फटाक फटाक दे आ जाओ जल्दी जल्दी। हाँ पिज़्ज़ा एकदम ताज़ा ताज़ा लेकर आया हूँ, मस्त झका। हमको भी रेस निकालना है आर्मी के लिए, इसलिए बहुत तेज़ फास्ट दौड़ा हूँ यार, थोड़ा कोशिश कर रहा हूँ। चल रही हूँ मैं भी घास के लिए, कहाँ जाऊँ घास खाने के लिए यार, कहीं मिल नहीं रहा है, चारों तरफ सूखा सूखा पड़ा हुआ है, हरियाली तो हो जाओ, मैं आ रही हूँ घास के लिए। आज मेरा यार का बर्थडे है, आज मेरे यार का बर्थडे है। अरे मेरा साथ कहाँ है, मैं अपनी टीम से बिछड़ गया हूँ, कोई तो बता दो मेरा साथ किधर है। थैंक यू दोस्तों, लास्ट तक भी देखने के लिए, लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, आपका एक लाइक से मैं हमको मोटिवेशन मिलेगा।